ये पैरेट को फ्री फ्लाई करवाने लेकर आ चुके हैं। वो उनका वाला है, वो अपना बुला रहे हैं और हमारा केज में है अभी। तो उनका वाला पैरेट उड़ गया है। तो अब इसको ही खोलते हैं। आ काफ़ी दूर गए थे वो खंभे डाक कर, तो सीटी की आवाज़ सुनते ही वापस आ गए। और हमारा ये बड़ा वाला और ये छोटा हाथ पे आ गए हमारी इस पर। ये दोनों काफ़ी दूर निकल गए थे, सीधे जा रहे थे, सीटी की आवाज़ सुनते ही वापस आ गए। वाला बैठ नहीं पाता, फिर से उड़ जाता है। और हमारे तो आ गए, ये एक इधर एक तीनों आ चुके हैं।